हेलो फ्रेंड्स, मैसेल्फ रसिका पकारिया फ्रॉम अरहम कॉलेज। इन लास्ट लेक्चर वी वर स्टडिंग अबाउट द बेसिक पर्पट्स ऑफ सत्याग्रह। देर आर वो तीन है देर इसेंशियली फॉर सत्याग्रह, दैट इज द ट्रूथ, नॉन वायलेंस एंड सेल्फ सफरिंग, राइट? दिस आर द कॉल्ड द पिलर ऑफ सत्याग्रह। देन फर्स्ट इज द सत्य, दैट इज द ट्रूथ। सत्याग्रह एज स्टेटेड बिफोर लिटरली मीन्स ट्रू फोर्स, ट्रूथ इज रिलेटिव। मैन इज नॉट केपेबल ऑफ नोइंग द एब्सोल्यूट ट्रूथ। सत्याग्रह इम्प्लाइज वर्किंग स्टडीली टूवर्ड्स द डिस्कवरी ऑफ द एब्सोल्यूट ट्रूथ एंड कन्वर्टिंग द ओपोनेंट इंटू अ ट्रेंड इन द वर्किंग प्रोसेस। गांधी मेड हिज लाइफ ऑफ न्यूमरस एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ। इन होल्डिंग टू ट्रूथ ही क्लेम्ड टू बी अ मेकिंग ए ceaseless effort to find it. Gandhi's concept of truth is deeply rooted in Hinduism, right? Or the emphasis of satya truth is paramount in the writing of the Indian philosopher. Aur wo kya hai? Satya nasti paro dharmasti. There is no religion or duty greater than truth. Reaching pure and absolute truth is attaining moksha. Gandhi told that truth is God and maintained that it is an internal part of satyagraha. Truth begins that which is called never be destroyed. This is the doctrine of satyagraha in a nutshell. Then ahimsa. Ahimsa yani kya? Non-violence. In Gandhi's satyagraha, truth is inseparable from ahimsa. Ahimsa expresses as ancient Hindu, Jain and Buddhist ethical perspective. The negative prefix of plus ahimsa means injury makes up the word normal translated in violence. The term ahimsa appears in Hindu teaching as early as the Chandogya Upanishad. To make the concept of ahimsa meaningful in the social and political sphere by molding tools for non-violence action to use as a positive force in search for social and political truth. Gandhi formed ahimsa into the active social technique which was to challenge political authority and religious orthodoxy. Truth enough. The Indian millennials was already influenced with notion of ahimsa. Nevertheless, Gandhi acknowledged that it was an essential part of his experiment with the truth, whose technique of action he called satyagraha. Truth, peace, rightness and non-violence, satya, shanti, dharma and ahimsa do not exist separately. They all are essentially dependent on love. When love enters the thought, it becomes truth. When love manifests itself in the form of action, it becomes dharma or rightness. When you feel, you become saturated with love, you become peaceful itself. The very meaning of the word peace is love. When you feel your understanding with love, it is ahimsa. Practicing love is dharma, thinking of love is satya, feeling of love is shanti, and understanding love is ahimsa. Then the last point is the tapasya, matlab self-suffering. It remains a truism that the classical yogi law of self-resistance and self-discipline are familiar elements in Indian culture. Then self-suffering in satyagraha is a test of love. It is dedicated first of all towards the much prejudice of one whom is undertaken. Gandhi distinguished self-suffering from cowardice. It is not because I value life law I can understand countenance with joy thousand voluntary losing their lives from satyagraha, but because I know that it results in the long run in the least loss of life, and what is more, it ennobles those who lose their lives and morally enrich the world for their sacrifice. And then, in fact, in satyagraha, the element of self-suffering is perhaps the least acceptable to a Western mind. The three elements, satya, ahimsa and tapasya, must move together
for the successful campaign of Satyagraha. It follows that ahimsa, which implies love, leads to a social service, truth leads to humanism, self-suffering not for its own sake but for the demonstration of sincerity flowing from refusal to injure. Then the next is the concept of Sarvodaya. Gandhi's theory of Sarvodaya places him within the broader movement began in the late 16th century when many thinkers, because of Western influence, started revitalizing Indian traditions for the modernization of Indian society. See, Gandhi's theory of Sarvodaya places him within the broader movement began in the late 18th century जब बहुत से thinker because of Western influence, बहुत से thinker क्या है, influence हो गए थे Western thinker से, उन्होंने अपना Indian tradition को भी उस हिसाब से modernize करना चालू हो गया था. मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, अपनी Indian society थोड़ी सी modernize हो रही है just because of influence of the Western culture. They had a critical look at their tradition and interpreted the values of the Indian society. See, they had a critical look at their tradition. अभी और उन्होंने देखा कि बाबा अपना tradition कितना खराब है and interpreted the value of Indian society. और बोला अपना Indian society में कुछ values अच्छे हैं but कुछ values बुरे भी हैं. उनको उन्होंने देखा ध्यान से. By and by, they rejected certain aspects and gave importance to certain other aspects. See, by and by क्या हो गया, उन्होंने कुछ aspect को importance दिया ही नहीं और जो अच्छे aspects हैं उनको बहुत ज़्यादा importance दिया. मतलब जो गलत चीज़ है, जो अपने Indian society में, Indian culture में गलत चीज़ है, उसको उन्होंने importance नहीं दिया और जो अच्छी चीज़ें हैं उसको उन्होंने काफ़ी ज़्यादा importance दिया. Gandhian's concepts like Sarvodaya and Satyagraha are product of the Gita or the Upanishad. See, Gandhian's concept like Sarvodaya and Satyagraha are the product of the Gita or the Upanishad. The two constituent terms in Sarvodaya are Sarva, all, and Uday means rising. See, the two constituent terms in Sarvodaya are Sarva. Sarvodaya matlab sab, Uday means rising. Apne dekha tha na, ये सर्वोदया का कंसेप्ट अपन ने देखा था इसी चैप्टर में. सर्वो मीन्स ऑल, दया मीन्स उदय मीन्स राइजिंग, राइट. सो ये दो टर्म से बना हुआ है, लाइक ऑल आर राइजिंग. द लिटरल ट्रांसलेशन ऑफ सर्वोदया वुड देन बी द राइजिंग ऑफ ऑल. तो जो प्रॉपर मीनिंग है वो क्या है, सबके लिए एक नई सुबह, राइजिंग ऑफ ऑल. दिस राइजिंग हैज़ अ फिजिकल एंड मटेरियल डायमेंशन बट एट इट्स बेस इट इज spiritually enlightened that brings about change in the physical and material aspect. See, this rise has a physical and material dimensions. See, अब ये जो नई सुबह है, it has a physical and material dimension but at its base it is spiritually enlightened. But base में क्या है, it is spiritually enlightened that brings about change in the physical and material aspect. Although गांधी ट्रांसलेटेड सर्वोदया एज द वेलफेयर ऑफ ऑल. सी, गांधी जी ने क्या किया, गांधी ट्रांसलेटेड सर्वोदया यानी क्या, सबका भला होता है यहाँ पे. सर्वोदया मीन्स वेलफेयर ऑफ ऑल. सच वेलफेयर वुड बी द रिजल्ट ऑफ एनलाइटमेंट. और ये जो रिजल्ट है, ये जो सबका भला जो अपन कर रहे हैं उसका आउटकम क्या है, उसका रिजल्ट क्या रहेगा, एनलाइटमेंट. सत्याग्रह हैज ऑफन बीन ट्रांसलेटेड एज होल्डिंग फास्ट ट्रुथ. सी, सत्याग्रह क्या है, हैज ऑफन बीन ट्रांसलेटेड एज होल्डिंग फास्ट टू ट्रुथ. गांधी बिगैन प्रैक्टिसिंग सम फॉर्म ऑफ सत्याग्रह इन साउथ अफ्रीका. सी, गांधी जी ने क्या किया, उन्होंने कुछ फॉर्म ऑफ सत्याग्रह पहले ही प्रैक्टिस कर चुके थे इन साउथ अफ्रीका में. लेटर ही बिगैन टू प्रोपाउंड इट्स कंसेप्चुअल एंड थियोरेटिकल फाउंडेशन. लेटर क्या हुआ, लेटर he began to propound his conceptual and theoretical foundations. It is important to remember that there has been a process of praxis in the enrichment and refinement of satyagraha as a means and as an end. See, later he began to propound its conceptual and theoretical foundation. Aur uska importance kab hone laga, jab प्रॉपर प्रोसेस में सब कुछ होने लग गया और ये अच्छे से एनलाइटमेंट होने लग गया
ऑफ सत्याग्रह और उसका सही तरीका मिलने लग गया, और सत्याग्रह से क्या है एंड विंस भी अपने को मिलने लग गया यहाँ पे अच्छे से। टू बी सत्याग्रही वन हैज़ टू प्रैक्टिस द प्रिंसिपल ऑफ नॉन वायलेंस अहिंसा। सी अगर आपको सत्याग्रही बनना है तो आपको क्या करना चाहिए, यू शुड एक्सेप्ट द प्रिंसिपल ऑफ नॉन वायलेंस। नॉन वायलेंस यानी कि अहिंसा। गांधी नेवर वायलेटेड द बेसिक प्रिंसिपल इन हिज होल लाइफ। से गांधी जी क्या करते हैं, गांधी जी नेवर वायलेटेड द बेसिक प्रिंसिपल इन हिज होल लाइफ। व्हेन द पीपल इन द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट टर्न वायलेंट ही विड्रू द पॉलिटिकल मूवमेंट। सी व्हेन द पीपल इन द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट टर्न्ड वायलेंट। सी जब क्या हो गया, जब लोग यहाँ पे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में टर्न वायलेंट ही विड्रू द पॉलिटिकल मूवमेंट। फॉर प्रैक्टिसिंग इट वन हैज़ टू ऑब्जर्व रिस्ट्रेन इन वंस एक्शन। सी फॉर प्रैक्टिसिंग क्या करना है, एक जन को सामने वाले का एक्शन ऑब्जर्व करना है, सामने वाले का एक्शन समझना है। प्रैक्टिसिंग नॉन वायलेंस डज नॉट शो एनी वीकनेस बट ओनली स्ट्रेंथ। से प्रैक्टिसिंग नॉन वायलेंस क्या है, प्रैक्टिसिंग नॉन वायलेंस डज नॉट शो एनी वीकनेस बट इट शोज ओनली द स्ट्रेंथ। ऑल दिस कंसेप्ट एनालाइज्ड अबव आर अ पार्ट ऑफ द इंडियन लिंग्विस्टिक ट्रेडिशन बट गांधी ब्रॉट देम टू द हायर लेवल बाय प्रोवाइडिंग यूनिवर्सल मीनिंग। ऑल दिस कंसेप्ट एनालाइज्ड अबव आर अ पार्ट ऑफ इंडियन लिंग्विस्टिक ट्रेडिशन। से जो भी सारे कंसेप्ट अपन ने एनालाइज किए हैं वो सारे क्या बन गए हैं, दे आर अ पार्ट ऑफ इंडियन लिंग्विस्टिक ट्रेडिशन बट गांधी ब्रॉट देम टू द हायर लेवल बाय प्रोपाउंडिंग यूनिवर्सल मीनिंग। सी पहले क्या था, ये इंडियन ट्रेडिशन के हिसाब से ही वैसे ही चल रहा था, बट गांधी जी ने क्या किया, एक अपलिफ्टमेंट लिया, एक स्टेप ऊपर लेके गए और उसको एक पूरा यूनिवर्सल मीनिंग दिया, एक पूरा यूनिवर्सल मीनिंग के नाम पे ऐसा किया, मतलब इतना अच्छा लेके गए, इतना अपलिफ्टमेंट हुआ। इन केस ऑफ गांधी बीइंग एंड बिकमिंग हैव अ डायलेक्टिकल रिलेशन। इन द केस ऑफ गांधी बीइंग एंड बिकमिंग हैव अ डायलेक्टिकल रिलेशन। इन केस ऑफ गांधी क्या है, बीइंग एंड बिकमिंग हैव अ डायलेक्टिकल रिलेशन। हिज थॉट रिजल्ट आउट ऑफ हिज ओन लाइफ एक्सपीरियंसेस। हिज थॉट क्या है, उनके जो थॉट थे इट इन्वॉल्व आउट ऑफ हिज ओन लाइफ एक्सपीरियंसेस बट एट द सेम टाइम हिज लाइफ एक्सपीरियंसेस अफेक्ट हिज थिंकिंग। हिज थॉट इवॉल्व आउट ऑफ हिज ओन लाइफ एक्सपीरियंसेस बट एट द सेम टाइम क्या है, हिज लाइफ एक्सपीरियंसेस अफेक्ट हिज थिंकिंग। उनके जो लाइफ के एक्सपीरियंसेस थे वो उनकी सोच पे बहुत बारी थे। टिल हिज डेथ गांधी वॉज एक्सपेरिमेंटिंग विथ ट्रुथ। सी मरते दम तक वो सच के साथ खेलते रहे, वो सच में नई नई खोज करते रहे, मतलब कितने होशियार है देखो। टिल हिज डेथ गांधी वॉज एक्सपेरिमेंटिंग विथ ट्रुथ। हिज कमिटमेंट टू ट्रुथ वॉज टोटल। सी उनका कमिटमेंट ट्रुथ के प्रति क्या था, पूरी तरह से था, 100% कमिटेड थे वो ट्रुथ के प्रति। गांधी कंस्ट्रक्टेड द थ्योरी ऑफ सर्वोदया आउट ऑफ हिज ओन एक्सपीरियंसेस। सी गांधी जी ने ये जो थ्योरी बनाई ऑफ सर्वोदया वो कैसे बनाई है, ही डिड इट आउट ऑफ हिज ओन एक्सपेरिमेंट। उन्होंने लाइफ के जो सारे एक्सपीरियंस वगैरह लिए हैं उसी के थ्रू उन्होंने ये केम अप विद द कंसेप्ट ऑफ सर्वोदया। हैविंग वेस्टर्न एडुकेशन अब्रॉड गेव हिम अ चांस टू हैव अ क्लोज ऑब्जर्वेशन ऑफ डिफरेंट फैसेट ऑफ कैपिटलिज्म। सी अब वेस्टर्न एजुकेशन को इम्पोर्टेंस दिया, अब वेस्टर्न एजुकेशन को इम्पोर्टेंस दिया तो उन्होंने क्लोजली ऑब्जर्व किया और उनको पता चला अलग अलग फॉर्म ऑफ कैपिटलिज्म, कैपिटलिज्म में भी अलग अलग फैक्ट्स हैं। ही प्रोपाउंडेड अ थियरी ऑफ सोशल कैपिटल। उन्होंने क्या किया, ही प्रोपाउंडेड अ थियरी ऑफ सोशल कैपिटल। ही एक्सेप्टेड द बेसिक अंडरलाइन प्रिंसिपल ऑफ कैपिटलिज्म इन द क्वेश्चन ऑफ ह्यूमन लेबर। ही एक्सेप्टेड द बेसिक अंडरलाइन प्रिंसिपल। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये बेसिक प्रिंसिपल ऑफ कैपिटलिज्म इन द क्वेश्चन ऑफ ह्यूमन लेबर लाया। मोर ओवर इंडिविजुअल लेबर क्रिएटेड कैपिटल। मोर ओवर उन्होंने क्या बोला, इंडिविजुअल लेबर लाइक
अकेला आदमी भी क्या कर सकता है, थोड़ा सा कैपिटल फिर क्रिएट कर सकता है, बट कैपिटल हैज़ अ सोशल यूटिलिटी। बट जो कैपिटल क्रिएट हुआ है उस कैपिटल का वी हैव सम सोशल यूटिलिटी। सोसाइटी हैज़ अ राइट ओवर द इंडिविजुअल कैपिटल। सोसाइटी को क्या है, सोसाइटी हैज़ अ राइट ओवर द इंडिविजुअल कैपिटल। ऑन द लेवल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन मार्केट शुड नॉट हैव अ रिस्ट्रिक्टेड रोल। ऑन द लेवल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, मार्केट शुड नॉट हैव अ रिस्ट्रिक्टेड रोल। ह्यूमन कॉन्शियसनेस हैज़ अ रोल टू प्ले। दिमाग, इंसान का जो कॉन्शियस माइंड है उसका भी एक इम्पॉर्टेंट रोल रहता है प्ले करने के लिए। इंडिविजुअल बिकॉज ऑफ हायर लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस अलाउ द कम्युनिटी टू यूज़ वंस ओन प्रॉपर्टी। इंडिविजुअल क्या है, क्योंकि उसका कॉन्शियस लेवल बहुत ज़्यादा हाई रहता है तो क्या करता है, कम्युनिटी को बोलता है कि बस जो भी है खुद का यूज़ करो, अपनी ओन प्रॉपर्टी रहनी चाहिए और अपन ने सिर्फ अपनी खुद की प्रॉपर्टी ही यूज़ करना चाहिए। अपन दूसरों की प्रॉपर्टी पर दावा थोड़ी कर सकते हैं ये प्रॉपर्टी मेरी है बोल के, ये तो अपन कर ही नहीं सकते और ये गलत मानी जाती है चीज़। ह्यूमन इनिशिएटिव शुड नॉट बी लॉस्ट एट एनी पॉइंट। सी, ह्यूमन इनिशिएटिव कभी भी नहीं छूटना चाहिए, हर चीज़ में आप आगे रहना चाहिए, हर चीज़ में ह्यूमन ने पार्टिसिपेट करना चाहिए। फिर सही गलत देखो और पार्टिसिपेट करो, को पता है ये चीज़ गलत है तो आप उसके अगेंस्ट खड़े हो जाओ। सो ह्यूमन इनिशिएटिव शुड बी एट एवरी पॉइंट। गांधी रिकंस्ट्रक्टेड द कंसेप्ट ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी। तो गांधी जी ने क्या किया, ये जो कंसेप्ट ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी है वो फिर से अच्छे से कंस्ट्रक्ट की। प्लीज कैन हैव प्राइवेट प्रॉपर्टी बट नॉट फॉर वंस ओन यूज। सी, प्लीज कैन हैव प्राइवेट प्रॉपर्टी, सी आप प्राइवेट प्रॉपर्टी रख सकते हो बट नॉट फॉर वंस ओन यूज, पर सिर्फ खुद के यूज के लिए नहीं। इट शुड बी यूटिलाइज फॉर सोशिटेरियल नीड्स। सी, इट शुड बी यूटिलाइज फॉर सोशिटेरियल नीड्स। दैट इज़ वाई इंडिविजुअल नीड्स नीड टू बी रिस्ट्रिक्टेड टू द मिनिमम। इसीलिए क्या है, इंडिविजुअल नीड्स क्या है, इट शुड बी रिस्ट्रिक्टेड टू द मिनिमम। अपने इंडिविजुअल की नीड्स कैसे रहती है, हद से ज़्यादा रहती है, राइट। एक आपकी डिमांड पूरी हुई कि तुरंत दूसरी आ जाती है, तो अपनी ज़रूरतें कभी ख़त्म नहीं होती, तो अपन ने उस पर कहीं ना कहीं तो रिस्ट्रिक्ट डालना ही चाहिए। जैसे हम लोग, वी आर, आई एम जैन एक्चुअली, तो हमारे इसमें क्या बोलते हैं, आपको मालूम है ना आप 2-4 महीने एरोप्लेन में नहीं जाने वाले हो, देन यू से ना, देन यू टेक प्रॉमिस कि बाबा इन दिस 2 मंथ आई वॉन्ट ट्रेवल इन एरोप्लेन। तो एटलीस्ट आपको क्या है, आपका रिस्ट्रिक्ट हो जाते हो ना कहीं ना कहीं, तो सेम वे लाइक दिन में 3 जोड़ी से ज़्यादा चप्पल नहीं पहनूंगी मैं, तो ऐसे खुद को रिस्ट्रिक्ट करो ना, और होता नहीं है तो यू कैन डू दिस ऑल। गांधी स्टेटमेंट ऑन इकोनॉमिक इक्वालिटी इज वर्थ कोटिंग। सी, गांधी जी ने जो स्टेटमेंट बनाया है ऑन इकोनॉमिक इक्वालिटी, ये क्या है, इज वर्थ कोटिंग। वर्किंग फॉर इकोनॉमिक इक्वालिटी मीन्स अबोलिशिंग द इटरनल कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन कैपिटल एंड लेबर। सी, वर्किंग फॉर इकोनॉमिक इक्वालिटी, सी वर्किंग फॉर इकोनॉमिक इक्वालिटी मीन्स अबोलिशिंग द इटरनल कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन कैपिटल एंड लेबर। इट मीन्स द लेवलिंग डाउन ऑफ द फ्यू रिच इन हुज हैंड इज कॉन्सेंट्रेटेड द बल्क ऑफ द नेशंस वेल्थ ऑन द वन हैंड एंड द लेवलिंग अप ऑफ द सेमी स्टाग्नेट मिलियन ऑन द अदर। सी, इट मीन्स क्या है, लेवलिंग डाउन ऑफ द फ्यू रिच इन हुज हैंड इज कॉन्सेंट्रेटेड एंड द बल्क ऑफ नेशंस वेल्थ इन अदर हैंड। सी, भले कोई ओम का आ और काम करे पर जो भी वेल्थ रहेगी वो नेशन के हाथ में रहेगी ना, और इससे क्या है, कोई भूखा नहीं रहेगा। अ नॉन वायलेंट सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट इज अर्ली एंड इम्पॉसिबिलिटी। सी, अभी जो नॉन वायलेंट सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट क्या है, ये एक इम्पॉसिबल है। सो लॉन्ग एज द वाइड गल्फ बिटवीन द रिच एंड द एंगर मिलियन परसिस्ट। सी, जब तक ये रिच और भूखे इन लोगों का गैप, मतलब रिच एंड पुअर के बीच में गैप कम नहीं होता, तब तक कुछ भी नहीं हो सकता। रिस्ट्रिक्शन ऑफ इंडिविजुअल नीड एज एन इकोलॉजिकल डायमेंशन। एक्सपेंशन ऑफ वंस नीड इज टेकिंग ऑन एन इकोलॉजी। सी, रिस्ट्रिक्शन ऑफ इंडिविजुअल नीड्स नीड एन इकोलॉजिकल डायमेंशन एंड एक्सपेंशन ऑफ वंस नीड इज टेकिंग ऑन एन इकोलॉजी। इकोलॉजी डिसलोकेशन इज अ वायलेंट एक्ट
against other species. See, ecological dislocation क्या है? Is a violent act against the other species. Gandhi has a high regard for other living beings. See, गांधी जी के मन में क्या था? It has a high regard for other living beings. Concern for wildlife makes him cautious of the ecology. See, he was more concerned for life, wildlife. और इसकी वजह से वो उनके लिए भी कॉशियस था. Thus, he pleaded for restriction of human need to the minimum. तो इसलिए क्या बोलते हैं? इंसान ने अपनी ज़रूरतें एक लिमिट तक ही रखनी चाहिए. गांधीज व्यू ऑन वेजिटेरियनिज्म इज द प्रोडक्ट ऑफ हिज ओन इकोलॉजिकल एक्सपीरियंसेस. गांधी जी बोलते हैं, आप सिर्फ वेज खाओ ना, क्यों नॉन वेज खाना है, क्यों किसी इंसान को मारना है? वेजिटेरियन विल नॉट क्रिएट सो मेनी प्रॉब्लम फॉर इकोलॉजी. सी, आप वेज खाओगे तो क्या है, इकोलॉजी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ेगी. वेयरिंग खादी इज अ पार्ट ऑफ हिज फिलोसॉफी विच ऑल्सो सूट्स टू द नीड ऑफ ह्यूमन इकोलॉजी डिसलोकेशन. सी, आप पहनने के लिए खादी पहनो. खादी पहनने से क्या है, कुछ नहीं होता, ये अपने फिलोसॉफी में भी फिट होता है. ऑन ग्लोबल इकोलॉजी स्टार्ट्स व्हेन इंडिविजुअल नीड्स गो ऑन एक्सपेंडिंग. सी, अगर आप ग्लोबली सोचो तो क्या है, इंडिविजुअल नीड्स क्या है, धीरे धीरे एक्सपेंड होती ही जाती है. इन रिजल्ट इकोलॉजी डिस्टर्बेंस अफेक्ट द सोशल सोसाइटी नेगेटिवली. सी, इन रिजल्ट क्या है, इकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस अफेक्ट द सोसाइटी नेगेटिवली. मोर ओवर ह्यूमन कॉन्शियसनेस मस्ट ग्रो इन अ बाइनरी मॉडल ऑफ सेल्फ एंड द अदर. सी, मोर ओवर क्या है, ह्यूमन कॉन्शियस क्या है, इट शुड ग्रो इन अ प्रॉपर वे. इन रिलेटिव टू अदर्स एनरिचमेंट ऑफ सोल इज पॉसिबल. अगर अदर चीज से आप कंपेयर करोगे तो क्या है, आपका एनरिचमेंट ऑफ सोल पॉसिबल है. सर्विंग अदर इज द मॉरल ड्यूटी ऑफ एवरी इंडिविजुअल. सी, दूसरों की मदद करना ये हर एक इंडिविजुअल की एक ड्यूटी है. मोर ओवर क्रिएशन ऑफ पॉवर्टी इज द रिजल्ट ऑफ द इंडिविजुअल हंगर फॉर वेल्थ. सी, अगर आप पॉवर्टी क्रिएट कर दोगे, गरीब को अच्छे से सब कुछ नहीं दोगे तो क्या है, वो भूख के मारे मर ही जाएगा. सर्विस टू द पीपल पुअर इज द सर्विस टू गॉड. सी, गरीबों की सेवा करो यानी आप भगवान की सेवा कर रहे हो. दरिद्र परियान सेवा इज अ पार्ट ऑफ अवर ओल्ड सिविलाइजेशन. सी, दरिद्र परियान ये क्या है, इट इज़ द पार्ट ऑफ अवर ओल्ड सिविलाइजेशन. वाइल इन साउथ अफ्रीका गांधी जी पुट इट इन टू प्रैक्टिस हिज वेरियस आइडियाज. से जब गांधी जी साउथ अफ्रीका में थे तब उन्होंने उनकी बहुत से आइडिया प्रैक्टिस में लाई थी. इंडिविजुअल कैन ओ प्राइवेट प्रॉपर्टी बट वाइल पुटिंग इट फॉर पर्सनल यूज वन शुड यूज वंस कॉन्शियसनेस. सी, इंडिविजुअल कैन अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी को यूज़ कर सकता है बट बहुत ज़्यादा पर्सनल यूज़ करके खुद को इतना आरामदायी मत ये करो आप. राइट ऑफ यूजिंग वंस प्रॉपर्टी फॉर पर्सनल यूज इज क्वेश्चन इन गांधीज व्यू. सी, खुद की प्रॉपर्टी आप सिर्फ पर्सनल यूज़ के लिए यूज़ करते हैं, क्यों? आप खुद की प्रॉपर्टी है ना, उसका फ़ायदा दूसरों को भी होने दो, जिनको ज़रूरत है उनको यूज़ करने दो आपकी प्रॉपर्टी, क्यों नहीं करने देते आप? ऐसा गांधी जी का व्यू था. अदर हैस्ट have a right over the rich man's property for their use in satisfying their personal needs. See, दूसरों का भी हक रहना चाहिए बड़े लोगों की प्रॉपर्टी में ताकि उनकी बेसिक नीड, पर्सनल नीड, ज़रूरी नीड पूरी हो सके. दैट इज़ अ डिस्टेंस बिटवीन इंडिविजुअल नीड्स एंड सोसाइटल नीड्स ऑफ द वायलेंस. सी, यहाँ पर क्या है, दैट इज़ अ डिस्टेंस बिटवीन इंडिविजुअल नीड्स एंड सोसाइटल नीड्स ऑफ द वायलेंस. A non-violent social order can be created on the basis of satisfaction of minimum needs of all. See, a non-violent social order. A non-violent social order can be created on the basis of satisfaction of the minimum need of all. Self-regulation is one's need help oneself in creating a sarvodaya. See, self-regulation kya hai? Is one's need that is creating sarvodaya. When a rich turns unethical and becomes acquisitive in nature, a poor has every right to protest against him. See, अगर पैसे वाला आदमी अनइथिकली बिहेव करे, बहुत ज़्यादा मेरा मेरा करे, तो गरीब को पूरा हक है कि उसके अगेंस्ट जाए और अपनी रक्षा करे. गांधी कैटेगरिकली स्टेटेड दैट इफ द रिच डू नॉट बिकम ट्रस्टी ऑफ हिज वेल्थ एंड शेयर इट विद द पुअर, नॉन वायलेंट नॉन कॉपरेशन
and civil disobedience is the right infallible remedy for the rich cannot accumulate wealth without the cooperation of the poor in the society. See, अगर पैसे वाला आदमी उसकी प्रॉपर्टी, उसके पास बहुत पैसा है बट किसी को दे नहीं रहा है, ना किसी के शेयर कर रहा है, ना वेल्थ अपनी थोड़ी भी ऐसे दान कर रहा है, तो क्या है आप गरीब लोग क्या करो, यू स्टार्ट विद द नॉन कॉपरेशन मूवमेंट या फिर सिविल डिसोबीडियंस, ये सब रेमेडीज यूज़ करो ताकि वो जो पैसे वाला है उसको और वेल्थ ना मिले और वो कॉपरेट करे सोसाइटी के साथ. गांधी डेवलप्ड हिज कंसेप्ट ऑफ ट्रस्टशिप विच इज़ द इकोनॉमिक प्रिंसिपल इन क्रिएटिंग अ सर्वोदय सोसाइटी. से गांधी क्या किया, गांधी जी ने क्या किया, उन्होंने ये डेवलप द कंसेप्ट ऑफ ट्रस्टशिप विच इज़ द एक्चुअली वो एक सही प्रिंसिपल है एंड इट इज़ क्रिएटिंग इन अ सर्वोदय सोसाइटी. एंड इंडस्ट्रियलाइज शुड फील लाइक अ ट्रस्टीज ऑफ हिज प्रॉपर्टी. सी अब कोई बड़ा इंडस्ट्रियलाइज है उसको एक फील आना चाहिए लाइक एज अ ट्रस्टी ऑफ हिज ओन प्रॉपर्टी. ऑल्दो ही नोज द प्रॉपर्टी बट एज अ ट्रस्टी ही कैन नॉट यूज द प्रॉपर्टी एज ए लाइक. सी ऑल्दो उसको मालूम है ट्रस्टी को कि ये मेरी प्रॉपर्टी है बट वो उसकी प्रॉपर्टी खुद ही अच्छे से नहीं यूज़ कर सकता. वेन द ओनर ऑफ प्रॉपर्टी वायोलेट्स द बेसिक प्रिंसिपल एंड मिस यूज द प्रॉपर्टी देन द पुअर मासेस हैव अ राइट टू प्रोटेक्ट अगेंस्ट दस. सी अब यहाँ पे जब ये ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी है जब वो अपने बेसिक प्रिंसिपल यूज नहीं कर रहा है और उसकी प्रॉपर्टी का वो मिस यूज कर रहा है तो पुअर लोगों को पूरा हक है कि उसके अगेंस्ट जाए. दे कैन होल्ड सत्याग्रह इन अ नॉन वायलेंट मैनर. सी वो लोग सत्याग्रह कर सकते हैं इन अ नॉन वायलेंट मैनर. सत्याग्रह रिमेन्स द सेंट्रल एलिमेंट ऑफ गांधीज पॉलिटिकल फिलोसॉफी. सी सत्याग्रह क्या रहता है यहाँ पे, सत्याग्रह रिमेन्स द सेंट्रल एलिमेंट ऑफ गांधीज पॉलिटिकल फिलोसॉफी. टू गो फॉर सत्याग्रह वन मस्ट बी इथिकल बींग एंड कमिटेड टू द ट्रूथ. अगर आप सत्याग्रह क्या है, ये अपने पास एक सबसे बड़ा वेपन है और अगर आप सत्याग्रह पे जा रहे हो, इफ़ यू आर यूजिंग दिस वेपन एज अ सत्याग्रह देन यू मस्ट बी अवेयर कि बाबा इथिकली बीइंग एंड कमिटेड टू द ट्रुथ, मतलब आप इथिकली सही काम कर रहे हो और आप सच के लिए लड़ रहे हो. यहाँ पे फाइटिंग फॉर ट्रुथ इज वंस नेचुरल राइट. सी सच के लिए लड़ना ये आपका जन्म से था, ये आपका नेचुरल राइट है. आपको मालूम है आपके साथ बुरा हो रहा है तो लड़ो उसके लिए, राइट. सो फाइटिंग फॉर ट्रुथ इज वन ऑफ द नेचुरल राइट. इंडिविजुअल और मासेस कैन गो फॉर सत्याग्रह इन रिस्ट्रक्चरिंग अ सोसाइटी. सी इंडिविजुअल और मासेस, कोई भी इंडिविजुअल, कोई भी सारे लोग मिलके एक साथ सत्याग्रह पे जा सकते हैं ताकि दे कैन रिकन्स्ट्रक्ट अ सोसाइटी, ताकि वो नई सोसाइटी एक सोसाइटी बना सके अच्छे से. जो पुरानी सोसाइटी उसके अंदर पता है आपको सब गलत चल रहा है, रॉन्ग चल रहा है, तो आप नई सोसाइटी क्रिएट करने के लिए यू कैन गो फॉर द सत्याग्रह. अ सोसाइटी विदाउट वायलेटिंग द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ नॉन वायलेंस. सी ऐसे सोसाइटी बनानी है जहाँ पे आप बेसिक प्रिंसिपल ऑफ नॉन वायलेंस यूज़ कर रहे हो, राइट. बेसिक प्रिंसिपल्स का ध्यान रख रहे हो, आप बेसिक प्रिंसिपल्स वायलेट नहीं कर रहे हो. यू आर नॉट गोइंग अगेंस्ट द बेसिक प्रिंसिपल ओवर हियर. यू आर यूजिंग द सत्याग्रह टेक्निक इन अ प्रॉपर वे और सही तरीके से आप यूज़ कर रहे हो. विल वाइंड अप अवर लेक्चर हियर. इन नेक्स्ट लेक्चर विल बी स्टडिंग द नेचर ऑफ सर्वोदया. नेक्स्ट लेक्चर में अपन वो चालू कर देंगे नेचर ऑफ सर्वोदया. ओके, टिल दैट यू कैन रीड द टॉपिक वेल. इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन मेल मी ऑन माई मेल आई डी इज रसिका डॉट पगारिया @ arham.edu.in. थैंक यू.